જોકે રેલવે અધિકારીઓને આ બાબતની જાણ થતા રેલવે વ્યવહાર તાત્કાલિક બંધ કરી દીધા કરવાની જાણ થતા સુરત જિલ્લા પોલીસના ઉચ્ચ અધિકારીઓ ઘટના સ્થળે પહોંચ્યા રેલવે સુરક્ષા ફોર્સની સતર્કતાના કારણે મોટી દુર્ઘટના ટળી ગઈ રેલવે ટ્રેકને જોડવામાં આવતી જોગલ ફિશર પ્લેટ કાઢી નાખવામાં આવી अर्ली मॉर्निंग में रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के लोग जो पेट्रोलिंग कर रहे थे उनके ध्यान में आया कि रेलवे ट्रैक की कुछ फिश प्लेट निकाली गई हुई है और कुछ नट बोल्ब भी निकाले हुए हैं तो तात्कालिक उन लोगों ने सतर्कता की वजह से उन्होंने रेलवे तंत्र को अलर्ट किया और पुलिस को भी जानकारी दी गई तुरंत रेलवे के जो कर्मचारी और इंजीनियर्स हैं उन्होंने आके वो ट्रैक को रिपेयर किया नट बोल्ट फिट कर दिए और फिश बेल्ट प्लेट को फिर से लगाई गई इस तरह से एक जो किसी जो व्यक्ति हैं जो गुनेगार है उन्होंने ये रेलवे ट्रैक को डैमेज करके एक कृत्य किया है अभी उसकी फरियाद लेने चालू हैं जीआरपी, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स और सूरत ग्राम्य पुलिस सब मिलकर अलग अलग टीम बनाकर इसको डिटेक्ट करने की अभी कोशिश कर रहे हैं हम लोग और एलसीबी एसओजी और बाकी सब फोर्स पूरा डिस्ट्रिक्ट पुलिस सब लगे हुए हैं सीनियर ऑफिसर्स भी पहुंच गए हैं पहुंच रहे हैं और इसकी कार्यवाही कर रहे हैं जो भी दोषी होगा उनको पकड़ा जाएगा और सख्त से सख्त कार्यवाही उनके सामने की जाएगी सब कब पता कैसे पता चला इनको सुबह में जब रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ट्रैक के ऊपर उनका पेट्रोलिंग चलता है और पेट्रोलिंग के वक्त उनको ध्यान में आया कि फिश प्लेट और कुछ नट बॉल्स वगैरह निकाले गए हैं रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की सतर्कता की वजह से ये पूरा मामला ध्यान में आया कौन, कौन सी ट्रेन रोकी गई थी एक गरीब रथ ट्रेन है उसको कोसंबा में रोकी गई थी और 20-25 मिनट के बाद जैसे ट्रैक रिपेयर हो गया तो उनको तुरंत वहाँ से ट्रेन को पास होने दिया गया था सर फिंग फिसर प्लेट जो है उसके अलावा और कोई नुकसान किया गया हाँ नट बोल्ट एक ट्रैक के ऊपर के नट बोल्ट दोनों साइड के निकाले गए थे और उसके अभी अभी भी इन्वेस्टिगेशन अभी लोग कर रहे हैं कि कितने कितने नट बोल्ट निकाले गए

सूरत संजय सिंह राठौड़ ने अहवाल गुजरात तक